तो चलिए मैं ले चलता हूँ आपको नेचर ब्यूटी की ओर। तो चलिए हम चलते हैं। हम बहुत भीग चुके हैं। ये मेरे दोस्त लोग, इन्होंने बहुत एंजॉय किया, मैंने नहीं किया। तो चलिए चलते हैं। और अगर आपको यहाँ आना पड़ेगा तो पनवेल से सीधा खोपोली गाड़ी पकड़ो और कलोते बोल दो, कलोते गांव में उतर जाओ और वहां से किसी को भी पूछ लो। कलोते गांव से 2 किलोमीटर अंदर ये वाटरफॉल है, बहुत बढ़िया है। एक्चुअली वाटरफॉल बहुत बड़ा है, बारिश की वजह से हम ठीक से रिकॉर्ड नहीं कर पाए और भीड़ भी बहुत था, तो इसके वजह से बहुत सारे सीन मिस कर दिए। नेक्स्ट टाइम हम जरूर ट्राई करेंगे। ब्रो नेक्स्ट टाइम आएंगे ना, पक्का।